सो है गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। आज के इस वीडियो में आपको जो कि एक 40,000 रुपीज़ के अंदर फुल सेटअप गेमिंग पीसी पर बताऊंगा गाइस, जिसमें कि आपको जो कि ये गेमिंग मॉनिटर एंड गाइस कीबोर्ड माउस का भी कॉम्बो इंक्लूडेड रहेगा। एंड गाइस इस वाले पीसी से आप जो कि 1080p लेवल पे बहुत ही अच्छी खासी लेवल की यहाँ पे जो कि गेमिंग कर सकते हैं। एंड गाइस यहाँ पे आप जो कि 1080p लेवल पे वीडियो एडिटिंग बहुत ही आराम से कर सकते हैं। एंड गाइस अदर जो कि प्रोडक्टिव टास्क भी आप जो कि आराम से इस वाले जो कि पीसी पे परफॉर्म कर सकते हैं। एंड गाइस इवन आप जो कि स्ट्रीमिंग भी बहुत ही आराम से इस वाले पीसी पे कर सकते हैं, अगर आप इस वाले पीसी को इन फ्यूचर अच्छे तरीके से यहाँ पे अपग्रेड करते हैं तो वीडियो को देखते रहिए गाइस, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनने वाली है। एंड गाइस चैनल पर नया चैनल जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो और को पसंद है को लाइक करें मत जाना। सो हे गाइस, दिस इज यू वाचिंग टेक एडमायर विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो चलिए बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में। सो इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि इंटेल की तरफ से वाला कोर i5 10400 यहाँ पे जो कि प्रोसेसर का यूज़ किया है। ना इसमें आपको जो कि 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। 2.9 GHz यहाँ पे हो चुकी है बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 4.3 GHz यहाँ पे हो चुकी है बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है। DDR4 ओनली 2666 मेगाहर्ट्ज की रैम को ये जो कि प्रोसेसर सपोर्ट करता है गाइस। एंड गाइस यहाँ पे आपको जो कि है 12 MB की इंटेल स्मार्ट कैश मेमोरी देखने को मिल जाती है। एंड गाइस ये वाला जो कि आपको यहाँ पे APU देखने को मिलता है, तो यार यहाँ पे आपको जो कि इंटेल की UHD 630 यहाँ पे आपको जो कि ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि यार अच्छे खासे कैपेबल यहाँ पे आपको जो कि ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। अगर इस पे आप जो कि मॉडरेट लेवल की 1080p लेवल पे अच्छी खासी लेवल की यहाँ पे गेमिंग कर सकते हैं गाइस, कोई भी यहाँ पे आपको जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी। गाइस Zen 2 आर्किटेक्चर पे बेस्ड यहाँ पे आपको जो कि प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। 65 वॉट की यहाँ पे आपको जो कि TDP देखने को मिलती है गाइस। गाइस ओवरऑल बहुत ही बढ़िया यहाँ पे आपको जो कि प्रोसेसर देखने को मिलता है। अगर आप इन फ्यूचर जो कि इसके साथ एक अच्छा खासा लेवल का यहाँ पे ग्राफिक कार्ड पेयर करते हैं तो यार यहाँ पे आपको जो कि बहुत ही तगड़ी लेवल की परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। अगर प्राइस करूँ गाइस, वाला प्रोसेसर आपको जो कि है 16,590 रुपीज़ में क्लैरियन कंप्यूटर्स पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा, जिसकी की लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जाकर इस वाले प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड में गाइस आप जो कि MSI की तरफ से वाला H510MA Pro जो कि मदरबोर्ड का यूज कर सकते हैं गाइस। ना इस वाला मदरबोर्ड जो कि है यहाँ पे इंटेल की 10 11 जनरेशन के सारे प्रोसेसर को ऑलमोस्ट सपोर्ट करता है। अगर इसमें हो चुकी है 2 DDR4 रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि अप टू 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करते हैं। अगर इसमें आपको जो कि NVMe M.2 SSD का भी स्लॉट देखने को मिल जाता है Gen 4 वाला। अगर यहाँ पे हो चुकी है HDMI DVI पोर्ट वगैरह सब कुछ अवेलेबल देखने को मिल जाता है, सारे पोर्ट्स यहाँ पे हो चुके अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। बहुत ही बढ़िया यहाँ पे हो चुकी बजट में रहते हुए ये वाला मदरबोर्ड आपको जो कि देखने को मिलता है। अगर हमारे इस वाले बिल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा कैपेबल यहाँ पे हो चुकी मदरबोर्ड देखने को मिलता है। प्राइस के रूम गाइस ये वाला मदरबोर्ड आपको जो कि है 5,499 रुपीज़ में क्लैरियन कंप्यूटर्स पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। वहाँ जाके आप जो कि परचेज कर सकते हैं, बाकी तरह लिंक आप जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। रैम में आप जो कि क्रूशल की तरफ से 8 GB की यहाँ पे आप जो कि रैम का यूज़ कर सकते हैं। नॉइस ये आपको जो कि बेसिक सी रैम देखने को मिल जाती है, जो कि यार 2666 मेगाहर्ट्ज की यहाँ पे हो चुकी है 8 GB की सिंगल रैम मॉडल देखने को मिलती है। अगर इस वाले बिल्ड में हमने जो कि सिर्फ और सिर्फ 8 GB की रैम का यूज़ किया है, बिकॉज यार हमारा बजट यहाँ पे जो कि बहुत ज़्यादा टाइट है। अगर इस वाले रैम पे आपको जो कि हीट सिंक भी देखने को नहीं मिलती, बहुत ही ज़्यादा बेसिक से यहाँ पे हो चुकी है रैम देखने को मिलती है। अगर हमारे पीसी को रन करने के लिए, हमारा काम जनरल के लिए ये रैम जो कि यहाँ पे अभी के लिए मोर देन एनफ है। अगर प्राइस करूँ आपको 2,266 रुपीज़ में आपको की रैम अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाकर इस रैम को परचेज कर सकते हैं। स्टोरेज में गाइस आप जो कि SSD एंड हार्ड डिस्क का दोनों का ही यूज कर सकते हैं, बट यार हमने जो कि है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हार्ड डिस्क का यूज किया है। अगर आपकी जो मेन प्रेफरेंस जो कि है परफॉर्मेंस होता है, यहाँ पे आप जो कि है SATA या NVMe SSD के साथ जा सकते हैं। बाकी तरह मैंने जो कि स्टोरेज का ख्याल रख के यहाँ पे हार्ड डिस्क का यूज किया है। आप जो कि वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट की तरफ से 1 TB की यहाँ पे जो कि हार्ड डिस्क का यूज कर सकते हैं, जो कि 7400 RPM पे यहाँ पे जो कि देखने को मिलती है। अगर 1 TB की हार्ड डिस्क मेरे हिसाब से जो कि मोर देन इनफ रहेगी। प्राइस करूँगा आपको 3,250 रुपीज़ में आपको जो कि हार्ड डिस्क अवेलेबल MD कंप्यूटर्स पे देखने को मिल जाएगी, जिसकी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि इस वाले हार्ड डिस्क को परचेज कर सकते हैं। तो पावर सप्लाई के बारे में आपको गाइस, आप जो कि इस वाले पीसी में एंड स्पोर्ट की तरफ से वाला VS500L जो कि है पावर सप्लाई का यूज़ कर सकते हैं गाइस। नौ जला पावर सप्लाई आपको जो कि 500 वोल्टेज यहाँ पे देखने को मिलता है। अंगज ये वाला पावर सप्लाई जो कि स्टैंडर्ड सर्टिफिकेशन के साथ आता है, कोई भी यहाँ पे उसकी 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन वगैरह देखने को नहीं मिलती। बट यार मैं मानता हूँ कि यार आज के टाइम में आपको जो कि 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन वाला पावर सप्लाई के साथ ही जाना चाहिए। बट यार हमारे बजट के हिसाब से ये वाला भी पावर सप्लाई यहाँ पे मोर देन इनफ है। हमारे इस वाले बिल्ड को आराम से ये वाला जो कि पावर सप्लाई हैंडल कर लेगा। अगर जीवन आप जो कि ग्राफिक कार्ड भी इस वाले पावर सप्लाई पे ऐड करेंगे तो यार उसको भी ये वाला जो कि पावर सप्लाई पे आराम से हैंडल कर लेगा गाइस।
अगर प्राइस गाइस ये वाला पॉसिबल है कुछ की है 1849 रुपीज में अमेजोन पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। इसकी बिलिंग का मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाके के इस वाले पॉसिबल को परचेज कर सकते हैं। नो गाइस कैबिनेट के बारे में बात करूंगा, हमने जो कि इस वाले बिल में एंटे की तरफ से हमने NX 200 जो कि है कैबिनेट का यूज किया है। नो गाइस ये वाली आपको जो कि मिड टावर गेमिंग कैबिनेट देखने को मिल जाती है। एंगल ये वाली कैबिनेट जो कि ATX मिनी ATX माइक्रो ATX सारे ही मदरबोर्ड्स को यहाँ पे जो कि सपोर्ट करती है। अगर इस वाले कैबिनेट में आपको जो कि टेम्पर ग्लास POC शॉट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। फ्रंट में यहाँ पे आपको जो कि बेसिक से RGB लाइट देखने को मिल जाती है जो कि यार यहाँ पे मिनिमलिस्टिक यहाँ पे इस वाले कैबिनेट को लुक प्रोवाइड करती है। अंगाज यहाँ पे हो चुकी है USB 3.0 2.0 रीसेट बटन पावर बटन अंगाज एक RGB स्विचिंग बटन भी देखने को मिल जाता है। इस वाले कैबिनेट में आपको जो कि 120 mm का नॉन RGB फैन रियर में यहाँ पे हो चुकी है प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है गाइस। अंगाज ओवरऑल बजट के हिसाब से जो कि बहुत ही बढ़िया यहाँ पे हो चुकी कैबिनेट देखने को मिल जाती है। अगर इस वाले कैबिनेट पे आप जो कि एक्स्ट्रा फैंस रेडिएटर्स वगैरह सब कुछ इंस्टॉल कर सकते हैं गाइस। प्राइस करूँ आपको गाइस 2399 रुपीज़ में आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाके इस वाले कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। नो ये कुछ तो हमारा PC बिल्ड का पार्ट है गाइस। अंगाज यहाँ पे अभी हम जो कि पेरिफेरल्स के बारे में बात करते हैं। मॉनिटर में गाइस आप जो कि है इस तरफ से नाइट्रो QG221Q जो कि यहाँ पे मॉनिटर का यूज़ कर सकते हैं गाइस। नॉइज वाला मॉनिटर यहाँ पे हो चुकी है 22 इंचेस का VI पैनल वाला यहाँ पे हो चुकी है मॉनिटर देखने को मिल जाता है। अगर फुल HD यहाँ पे हो चुकी है 1080p वाला मॉनिटर देखने को मिल जाता है गाइस। अगर इस वाले मॉनिटर में आपको जो कि 75 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाती है। 1 मिलीसेकंड का यहाँ पे हो चुकी है रेस्पॉन्स टाइम देखने को मिल जाता है गाइस। अगर इसमें हो चुकी है 2 HDMI पोर्ट VGA पोर्ट वगैरह देखने को मिल जाता है। AMD FreeSync को वाला जो मॉनिटर सपोर्ट करता है। अंगाज यहाँ पे हो चुकी है 250 निट्स की ब्राइटनेस इस वाले मॉनिटर की डिस्प्ले में देखने को मिल जाती है। ओवरऑल बहुत ही बढ़िया यहाँ पे हो चुकी है मॉनिटर देखने को मिल जाता है। इस बजट में रहते हुए यहाँ पे हो चुकी है 75 हर्ट्ज का यहाँ पे हो चुकी है मॉनिटर देखने को मिल रहा है जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। अंगाज प्राइस करूँगा जो वाला मॉनिटर आपको 10,300 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाके इस वाले मॉनिटर को परचेज कर सकते हैं। नो गाइस कीबोर्ड माउस कॉम्बो के बारे में बात करूँगा गाइस, आप जो कि जिंक टेक्नोलॉजी की तरफ से ZQ1200 जो कि यहाँ पे कॉम्बो का यूज़ कर सकते हैं। नो गाइस जो कि बेसिक से यहाँ पे हो चुकी है कॉम्बो देखने को मिल जाता है। हमारा यहाँ पे जो कि बजट कम है तो यार इसलिए मैं आपको जो कि वाला कॉम्बो रेकमेंड कर रहा हूँ। अगर आपका बजट ज़्यादा है, आप जो कि RGB गेमिंग कीबोर्ड माउस यहाँ पे अफोर्ड कर सकते हैं तो यार यहाँ पे आप जो कि RGB वाले के साथ जा सकते हैं। बाकी सर हमारा बजट कम है तो यार इसलिए मैं आपको ये वाला कॉम्बो सजेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे जो फुल साइज का यहाँ पे कीबोर्ड देखने को मिलता है जो कि यार डिसेंट सी बिल्ड क्वालिटी के साथ यहाँ पे देखने को मिलता है। अंगाज यहाँ पे नॉर्मल ऑप्टिकल यहाँ पे आपको जो कि माउस देखने को मिलता है। दोनों यहाँ पे USB केबल वाले देखने को मिलते हैं। अंगाज ओवरऑल काम चलाने के लिए अभी के लिए वाला जो कि कॉम्बो इनफ है। अगर आप जो कि RGB वाला कीबोर्ड माउस परचेज करना चाहते हैं तो यार आप जो कि RGB के साथ जा सकते हैं। बाकी तो बजट के हिसाब से मैं आपको ये वाला रिकमेंड कर रहा हूँ। 448 रुपीज़ में आपको जो कि कॉम्बो अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, वहाँ जाके आप जो कि इस वाले कॉम्बो को परचेज कर सकते हैं। सो गाइस ये कुछ था हमारा फुल सेटअप गेमिंग PC बिल्ड गाइस। सारे कंपोनेंट्स एंड पेरिफेरल्स को मिला के आपको जो कि PC 42,600 रुपीज़ में कंप्लीट हो जाता है गाइस। बाकी तो प्राइसेस कंपोनेंट्स के ऊपर नीचे होते रहते हैं, आप जो कि देख के परचेज कर लेना। अगर सारे कंपोनेंट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, वहाँ जाके आप जो कि परचेज कर सकते हैं। अगर डिस्क्रिप्शन से परचेज करने से चैनल को भी थोड़ा बहुत सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो प्लीज़ यार डिस्क्रिप्शन से ही परचेज करना। अगर इस वीडियो पसंद रखते हैं, आई होप कि आपको वीडियो पसंद होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं था चैनल जो कि जरूर से सब्सक्राइब करिएगा गाइस। इस वाले वीडियो में बस इतना रखते हैं, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर, गुड बाय।